दोस्तों ये बंदा चुपके से आता है और कोल्ड ड्रिंक में पाइप लगाकर नुका जाता है। तभी इस बंदे को पाइप पर नजर पड़ता है और पाइप को उठाकर गर्म पानी में पिए देता है। तभी बंदा कहता है इसको पता चल गया। फिर ये बंदा कोल्ड ड्रिंक को सारी उठाकर वहां से चले जाता है। तभी इस बंदे को जाते हुए दो बंदे और दिख जाते हैं और कोल्ड ड्रिंक लेकर उसके पास चले जाते हैं और कहते हैं ये कोल्ड ड्रिंक मैं तुम दोनों के वास्ते लेकर आया हूँ। फिर ये बंदा उसको कोल्ड ड्रिंक देकर चुपके से इस दोनों का कोल्ड ड्रिंक पीते हुए वीडियो बना देते हैं। तभी ये बंदा अपने कोल्ड ड्रिंक पर जैसे ही हाथ मारता है वहां पर उसका कोल्ड ड्रिंक ही नहीं होता है। तभी कुछ ऐसा हुआ। मगर इस वीडियो को आगे देखने से पहले दोस्तों आप सब बड़े बड़े सेलिब्रिटी को यूं सब्सक्राइब कर देते हो। आज देखता हूं अपने माँ बाप के लिए कौन कौन लाइक और सब्सक्राइब करता है। तभी ये बंदा खुद को बचाने के लिए उसे दोनों का वीडियो दिखा देते हैं। फिर ये बंदा का बड़ा गर्म होता है और उसे दोनों को बढ़िया सर्विस कर देते हैं।